हेलो दोस्तों, आज हमारे पास में HP का ब्रांडेड पीसी आया है। यह पीसी ऑन नहीं हो रहा है। कस्टमर इसे ऑन करने की कोशिश कर रहा है लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा है और कस्टमर ने इसे 3-4 सर्विस सेंटर्स पर दिखाया परंतु ये उनसे भी रिपेयर नहीं हो पाया है। हमने इस पीसी को अच्छे से डायग्नोस किया और पाया कि इसके मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है। इसके पावर सेक्शन में जो आईसी है उसमें कुछ इशू है जिससे कि करंट का फ्लो नहीं हो पा रहा है। अब हम इस कंप्यूटर के मदरबोर्ड को रिपेयर करेंगे और उसके बाद चेक करेंगे कि कंप्यूटर ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा है। ब्रांडेड पीसी का मदरबोर्ड मिलना बहुत ही मुश्किल होता है और अब हमारे पास केवल एक ही ऑप्शन है कि इसको फिक्स करने का। हमने मदरबोर्ड को फिक्स कर दिया है और अब इसको असेंबल कर रहे हैं। इसके बाद देखेंगे कि इसमें डिस्प्ले आ रहा है या नहीं। और ये अब आप देख सकते हैं कि मदरबोर्ड को रिपेयर करने के बाद इसमें जो आईसी की प्रॉब्लम थी उसको फिक्स करने के बाद में ये डेस्कटॉप बिल्कुल ठीक से काम कर रहा है।